هما على الأخرى فقاتل التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. اور اگر مسلمانوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں تو ان کے درمیان صلح کروا دو. اگر ان میں سے ایک دوسرے پر زیادتی کرے تو تم اس جماعت سے لڑو جو زیادتی کر رہی ہے، یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے. فَإِن فَاءَت، اگر وہ لوٹ آئے تو انصاف کے ساتھ ان کے درمیان صلح کروا دو اور عدل سے کام لو. بلا شبہ اللہ تعالی انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں تو اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کروا دو اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. سورۃ الحجرات کی آیت 9 اور 10 کا ترجمہ کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں کے دو طائفہ کے درمیان لڑائی ہونے کی صورت میں دوسرے مسلمانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ خاموش تماشائی بن کر نہ بیٹھے اور ان کو آپس میں لڑتا ہوا نہ چھوڑ دے، بلکہ ان کی کوشش اس بات کی ہونی چاہیے کہ دونوں گروہ آپس میں مل جائے، ان کے درمیان صلح ہو جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں اس کی کچھ مثالیں ہمیں ملتی ہیں. سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ سے روایت صحیح بخاری میں کہ قبا والوں کے درمیان لڑائی ہو گئی اور معاملہ پتھر بازی تک پہنچ گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ اذهب بنا نصلح بینهم، چلو ہمارے ساتھ، ہم ان کے درمیان صلح کروائیں گے. صحیح بخاری میں روایت ہے کہ صحابہ نے عرض کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم عبداللہ بن ابی بن سلول کے پاس چلتے ہیں، منافقوں کا سردار، لیکن یہ پہلے کی بات ہے، دعوت رکھنے کی غرض سے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گدھے پر سوار ہو کر روانہ ہوئے، زمین شور والی تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو گرد و غبار اڑا، تو وہ کہنے لگا کہ ہم سے دور جاؤ، کسی اور کو نصیحت کرو، تمہارے گدھے کی بو سے ہم کو تکلیف پہنچتی ہے. تکلیف تو مسلمانوں میں سے کسی کو غصہ آیا اور کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گدھے کی خوشبو تمہارے جسم کی خوشبو سے بہتر ہے. تو اب ادھر سے بھی ایک آدمی کھڑا ہو گیا اور معاملہ لڑنے اور بھیڑنے کی آ گیا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں کہ یہ جو آیات ہیں نا دو، اسی موقع پر اتری ہے کہ اگر لڑنے کی بات ہو تو لڑتے نہیں چھوڑنا ہے بلکہ ملانے کی کوشش کرنی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک مثال ہمارے سامنے آ گئی ہے.
बड़ी कोई लड़ाई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं हुई। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन के दौर में लड़ाइयाँ हुई और इस लड़ाई के मुस्बत भी पहलू हैं और मनफी भी पहलू है। मनफी पहलू यही है कि मुसलमान लड़े और जानी एतबार से मुसलमानों को बहुत नुकसान उठाना पड़ा, लेकिन मुस्बत पहलू एक ये है कि उम्मत के लिए इस सिलसिले में रहनुमाइयाँ फराहम हो गई। इसलिए कि जो लड़ने वाले लोग थे आपस में, ये कौन लोग थे? तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, जो उम्मत में सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाले लोग थे। तो उनके दरमियान लड़ाइयाँ हुई और उन्होंने लड़ाइयों के दरमियान क्या रवैया रखा, ये जो रवैया है ना, नमूना बनकर लोगों के सामने आया बाद के लोगों के लिए कि अगर उनके दरमियान भी कभी लड़ाई की नौबत आ जाए तो क्या करना चाहिए। तो पहली बात तो यही है कि सुलह करवाने की कोशिश होनी चाहिए, सुलह। लेकिन कभी लड़ने वाली जमातें इतनी बड़ी हो सकती है कि दूसरे लोग ताकत ही नहीं रख सकते होंगे कि उनके दरमियान सुलह कराएं। तो ऐसी सूरत में क्या करना है? तो ऐसी सूरत में हमारे सामने उन सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का नमूना है कि जिन्होंने ना इनका साथ दिया ना उनका साथ दिया, बल्कि उन्होंने ये समझा कि ये फितना है, तो फितने से हमको दूर रहना चाहिए। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहुत मशहूर रिवायत है इस सिलसिले में कि बिल्कुल बैठ गए, लोगों ने पूछा तो कहा कि मैं तो शरीक नहीं हो सकता। क्यों? तो इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इज़ल तक़ल मुस्लिमानि बिसैफिहिमा फ़ल्क़ातिल वल्मक़्तूल किलाहुमा फ़िन्नार, कि मुसलमान दो आपस में लड़ते हैं तलवारों के साथ मिलते हैं तो कत्ल करने वाला भी और मकतूल दोनों के दोनों जहन्नमी हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि हादल क़ातिल फ़मा बाल मकतूल, कातिल की बात तो समझ में आ रही है कि जहन्नमी होगा वो, लेकिन मकतूल क्यों? ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो भी अपने भाई को कत्ल करने का इरादा रखता था, इन्नहु काना हरीसन अला कत्ल साहिबी, तो नीयत तो थी गरचे के पहले रुख्सत हो गया वो, उसको ये मौका मिला नहीं है, तो नीयत ही पर मामला होता है। बहरहाल हज़रत अबू बकर ने साद बिन नबी वक़ास ले और ऐसे कई एक सहाबा है कि जिन्होंने यहाँ अपने आप को अलहदा कर लिया, तो अलहदा तो कर लेंगे लेकिन कोशिश इस बात की होगी कि मौका मिले जिस हद तक, नसीहत की जाएगी, गैरखाई की जाएगी और मिलाने की अपनी वाली कोशिश होगी। तो ये कोशिशें उनकी तरफ से हुई और ये नमूना हमारे सामने है। अब ये कि ये जो कोशिश है ना लड़ाई वाली, लड़ाई की जो हालत है ना, इसमें एक और इबरत और नसीहत का सामान है। वो नसीहत का सामान क्या है कि हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु ने एक इज्तिहाद किया। इज्तिहाद क्या था वो? कि कातिलीन उस्मान को पहले हवाला किया जाए, फिर बैअत की सूरत होगी, और जब तक कातिलीन उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु को हवाले नहीं किया जाए या उनसे क़िसास ना लिया जाए तब तक हम बैअत नहीं करेंगे। ये उनका इज्तिहाद था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ये चाह रहे थे कि नहीं, पहले बायत हो जाए, हालात मामूल पर आए, फिर देखा जाएगा। तो इस तरह सोच के फ़र्क और इख्तिलाफ की बुनियाद पर ये लड़ाई हुई और हज़रत मुआविया ने बगावत की एक तरह से, तो ये जो बगावत है उसका नतीजा क्या निकला, क्या निकला है? तो ये पहला नमूना है हमारे सामने, इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि इसका नतीजा सिवाय कत्ल के, इंतशार के और कुछ नहीं निकला है और नुकसान ही हुआ उम्मत का। तो ये पहला नमूना है और बाद के जितने नमूने आप इस सिलसिले में देखेंगे ऐसा ही मिलेगा कि मुसलमानों को खुरूज और बगावत के नतीजे में नुकसान ही का सामना करना पड़ा है, भलाई नहीं मिली है। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ताकीदात की है, बहुत, कि हालात कैसे भी हो जाए खुरूज का रास्ता नहीं अपनाना, और कहा कि इल्ला अंतरो कुफरन बवाहा,
इल्लाय के तुम कुल्लम कुल्ला कुफर देख लो, कैसा कुफर? तो कहा कि इंदकुम फीही मिन अल्लाही बुरहान, और कबा काल अलैहि सलातु वसलाम, ऐसा कुफर के जिसके कुफर होने के सिलसिले में वाज़ह दलील तुम्हारे पास हो, तुम्हारा शक की बुनियाद पर, शुबहात की बुनियाद पर और प्रोपेगंडों की बुनियाद पर बात नहीं होने वाली है, देखना दलाइल की बुनियाद पर, और ये कुव्वत वो फैसला करने की कि नहीं वाकयातन ये कुफर है, फिर उसके बाद सोचने की बात। लेकिन उस वक्त भी सोचेंगे कब, जबकि मसाले और मफासिद का जायज़ा लिया जाएगा। आम हालत में बगावत की इजाज़त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दी, और एक मुस्तहकम हुकूमत है और जिस हुकूमत के ज़ेर साया लोगों को अमन व अमान हासिल है या अमन व अमान हासिल नहीं है, लेकिन बहरहाल दुश्मनों से एक हिसार और हिफाजत का जरिया तो वो हुकूमत है ही। तो अगर ऐसी हुकूमत के खिलाफ, मुत्तफ़ा हाकिम के खिलाफ कोई उड़ता है ना, तो फिर क्या करना है, तो उठने वाले के खिलाफ लड़ाई की जाएगी और हाकिम उसके खिलाफ कार्रवाई करेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कत्ल कर दो अगर कोई दूसरा दावा लेकर उठता है तो, है ना। तो ये बात मोटे तौर पर ध्यान में रखना कि फ़ायदा नहीं नुकसान ही हुआ है। आज की दुनिया में इसकी बहुत सारी मिसालें हमारे सामने मौजूद है। या नबी अकरम अल्लाह ताला ने कहा कि लड़े तो सुलह करवा दो, कहा कि ज़्यादती करने वाली कोई जमात हो तो जो ज़्यादती करे ना, ये हक तस्लीम नहीं करे, तो उसके खिलाफ लड़ना चाहिए। और फिर ये समझाया कि लड़ने का मकसूद उस जमात को ख़त्म करना नहीं है, फ़इन्फ़ात फ़अस्लिहू बैनहुमा, अगर लौट आए वो जमात तो फिर सुलह करवा दो, तो सुलह मकसूद है। और कहा कि बिल अदल, अदल के साथ होना चाहिए, वह अक्सितु, फिर कहा कि इंसाफ से काम लेना चाहिए। क्यों कहा दोबारा? तो मुफस्सरीन कहते कि इसलिए कहा कि लड़ाई के दौरान के जज्बात अलग हो जाते हैं, तो जहन में ना इंसाफी की बात ना आ जाए, है ना, और किसी तरफ रुझान ना हो जाए, इंसाफ इंसाफ का ख्याल रखना है। या बाद उलमा ने लिखा कि पहले में सुलह करवाने के दरमियान अदल की बात हो रही है और दूसरे अदल की जो बात है ना वो आम मामलात में, तो बहरहाल हर जगह इंसाफ से काम लेना। और अल्लाह ने कहा इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, मोहब्बत करता है। तो ये उभारने की बात है ये, और आगे उभारने की बात ये कि ये कौन है आपस में लड़ने वाले, मोमिनीन, है ना, मोमिन कौन है, तो भाई हैं। और उखुवत का तकादा क्या होता है? तो उखुवत का तकादा, भाईचारगी का तकादा लड़ना नहीं होता है, मिलना होता है। तो इन्नमल मुमिनून इखवा, मुसलमान भाई भाई हैं, तो फअस्लिहू बैन अखवैकुम, ये नहीं कहा कि उनके दरमियान इसलाह करवा दो, बल्कि कहा कि अपने भाइयों के दरमियान करवा रहे हो, इसको जहन में रखो, ये कौन है तुम्हारे भाई, तो भाई से लड़ोगे, लड़वाओगे भाई को और छोड़ दोगे बेयारो मददगार, या भाई को बचाने की कोशिश करोगे, तो बचाने की कोशिश होनी चाहिए। कवत्तकुल्लाह, लेकिन तकवा का दामन ना छूटे हर जगह, तकवा इख्तियार करोगे तो रहम के मुस्तहिक ठहरोगे। मजीद बातें इंशाल्लाह होंगी, अल्लाह से दुआ की बातों को समझने से काम लेने की तौफीक मत फरमाए। आमीन वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।